हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर आपका फिर से एक बार। और आज हम करने वाले पीसी बिल्ड जो कि है 30,000 के अंदर अंदर आने वाला। और इसमें अलग से ग्राफिक कार्ड भी लगाएंगे। और ये पीसी बिल्ड है वो i3 10 जनरेशन के साथ बनाएंगे, जो 30,000 के अंदर अंदर। इसमें आपको 30 FPS और अच्छी गेमिंग आपको मिल सकती है। आप एडिटिंग भी कर सकते हैं और गेमिंग भी कर सकते हैं आप बजट में रहते हुए। ताकि आपको 50,000 वाला हाई एंड पीसी ना करना हो तो आप थोड़ा सा कम बजट में 30,000 के अंदर भी एक अच्छा गेमिंग पीसी कर बना सकते हो और आप गेमिंग खेल सकते हैं। तो आज का पीसी बिल्ड शुरू करते हैं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल नोटिफिकेशन भी दबा लेना। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर लेना। जो हमारा प्रोसेसर है वो है इंटेल i3 10 जनरेशन। और इसकी बात करें तो ये आता है 4 कोर और 8 थ्रेड के साथ। और इसकी बेस फ्रीक्वेंसी है वो 3.6 गीगाहर्ट्ज़ है। और इसकी मेमोरी जो है कैच मेमोरी वो 6 MB है। और इसकी 512 की TDP के साथ आता है। और टर्बो जो है इसका 4.3 मेगाहर्ट्ज़ है। तो ये प्रोसेसर हमारे हिसाब से बहुत अच्छा प्रोसेसर है। आप बजट में रहते हुए इसे ले सकते हैं। इसमें आपको कुछ भी काम करना हो आप इजी से कर सकते हो। और ये प्रोसेसर है जो मिल रहा है हमें करीब 7,500 रुपये करीब मिल रहा है अमेजोन पे। आप शायद ऑफलाइन मार्केट में जाके देखोगे तो कहीं सस्ता भी मिल जाएगा आपको। और भी बात है, आप कहीं दूसरी वेबसाइट पे जाके देखोगे तो भी शायद कम मिल जाए आपको 7,000 के करीब। तो आपको वो 400-500 रुपये वो भी बच जाएगा। और इसकी ये प्रोसेसर मेरे हिसाब से बेस्ट प्रोसेसर है अब तक का। ये आपको बजट में रहते हुए ले लेना अच्छा मिल जाता है तो आपको ले लो ऑफलाइन में भी। और आप इसमें गेमिंग भी कर सकते हो। बजट में रहते हुए बेस्ट प्रोसेसर है। नेक्स्ट जो हम बात करने वाले हैं वो है हमारा मदरबोर्ड यूज़ करने वाले MSI की तरफ से आने वाला H410M Pro VH मदरबोर्ड, जो कि ये 10 जन सपोर्ट करता है। मदरबोर्ड ये बेसिक्स जो हमारी बजट की सबसे बेस्ट मदरबोर्ड है। हमारा जो काम के लिए अभी तो स्टार्टिंग के लिए ये मदरबोर्ड बेस्ट है। इसमें हमें जो चाहिए वो पोर्ट सारे मिल जाते हैं इस मदरबोर्ड में। आपको 2 रैम स्लॉट मिल जाते हैं, M.2 का भी स्लॉट मिल जाता है। और HDMI स्लॉट है। और काफ़ी सारे USB पोर्ट भी इसमें दिए हुए हैं, तो आपको एक्स्ट्रा USB लगा के चला सकते हो। तो ये हमारे हिसाब से नीट के हिसाब से बहुत अच्छा मदरबोर्ड है। और इसका प्राइस करीब 5,200 या 5,300 रुपये के हिसाब से अमेजोन पे। तो आप ऑफलाइन में जाओगे तो शायद 5,000 रुपये भी आपको मिल जाए। तो आप कोई और चीज़ शायद उस बजट के हिसाब से मिल सकती है तो आप ले सकते हो। 200-500 बचा के आप शायद एक्स्ट्रा एक हार्ड डिस्क या रैम इंक्लूड कर सकते हो। तो नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं हमारा जो है वो है रैम, जो कि हमने रैम यूज़ करी है जिस की तरफ से आने वाली 8 GB की रैम, जो कि हमें मिल रही है 2950 रुपये के करीब। ये 3200 मेगाहर्ट्ज़ फ्रिक्वेंसी वाली रैम है। हमारे हिसाब से बेस्ट मदरबोर्ड है। आप शायद फ्यूचर में अपग्रेड करना चाहते हो प्रोसेसर या मदरबोर्ड या, तो ये रैम आपको चलेगी क्योंकि ये 3200 मेगाहर्ट्ज़ वाली है। तो अगर कोई आपको मदरबोर्ड है जो सपोर्ट करता है 3200 मेगाहर्ट्ज़ की रैम को, तो उसमें ये चल जाएगी, आपको रैम अपग्रेड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और नेक्स्ट जो हम बात करने वाले हैं वो है हम यूज़ करने वाले SSD, क्योंकि इस पीसी बिल्ड में हम SSD यूज़ कर रहे हैं क्योंकि हमारा जो बूटिंग टाइम है वो जल्दी हो जाए इसलिए। और आपको ज़्यादा इसमें आपको अब गेम ज़्यादा स्टोर नहीं कर पाओगे, मगर आपको एक एक्स्ट्रा हार्ड डिस्क ले ले गेमिंग या करनी है या तो एक एक्स्ट्रा हार्ड डिस्क ले लो। SSD को छोड़ के सेम रेट में मिल जाती है। हमने इसमें SSD यूज़ की है जो कि कोर्सेल की तरफ से आने वाली है 240 GB वाली 2620 रुपये में हमें मिल जाती है। और आप बजट अलाउ करता है थोड़ा सा, तो आप एक हार्ड डिस्क भी लगा सकते हो स्टोरेज के लिए। और नेक्स्ट हम यूज़ करने वाले हैं जो कि है वो है हमारा ग्राफिक कार्ड। हमारा बजट इतना नहीं है तो हमने ग्राफिक कार्ड लिया है, वो लिया है जोटेक्स की तरफ से आना 1030 2 GB वाला ग्राफिक कार्ड है, जो कि हमें मिल जाता है 8,300 में। तो आप ऑफलाइन में भी इसे चेक कर सकते हो, शायद ये भी 8,000 या मिल जाए। और आपको कोई 1050 Ti या सेकेंड हैंड मिल रहा है 5-6 हज़ार में, तो आप उसे भी कंसिडर कर सकते हो। तो उससे आपका जो 10 FPS है वो अच्छी खासी आपको मिल जाएगी। और आपको गेम जो है 1080p में 60 FPS खेल सकते हो। और वीडियो एडिटिंग जैसे काम आप इजी कर सकते हो। इसका अल्टरनेटिव है जो कि है T4 400, वो शायद थोड़ा महंगा है इससे, तो इसलिए मैंने इसे रिकमेंड किया है। आपको बजाय थोड़ा 1,000 रुपये ज़्यादा है तो आप उसे भी ले सकते हो। नेक्स्ट जो है हमारा 500 वाट वाला पावर सप्लाई, ये आपको
फ्यूचर में आप अपग्रेड करना चाहते हो कोई ग्राफिक कार्ड या कोई अलग से, तो आपको पावर सप्लाई अपडेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये 500 वोल्ट का है, ये करीब हमें 2000 रुपये में मिल जा रहा है अमेजोन पे। और जितने भी प्रोडक्ट बताए उन सबकी लिंक मैं दे दूंगा, तो आप वहाँ से जाके बाई कर सकते हो। नेक्स्ट जो हम यूज़ करने वाले हैं वो है कैबिनेट हमारा। हम कैबिनेट यूज़ कर रहे वाले हैं एरोकॉल की तरफ से आने वाला एरोकॉल मेचा, जो कि हमें मिल रहा है 2100 रुपये के हिसाब से। वो बजट में रहते हुए बेस्ट कैबिनेट है, ताकि हमारा वैसे अभी इसमें 8 GB वाला अभी है कैबिनेट, और हमारा जो नीड है वो पूरी कर देगा ये कैबिनेट। तो हमें बजट में रहते हुए बेस्ट, ये हमारा जो अभी तक हमने जो पीसी बिल्ड दिया वो 30,000 के अंदर अंदर हो जाएगा। बेस्ट पीसी बिल्ड है, इसमें आप गेमिंग भी कर सकते हैं, एडिटिंग भी कर सकते हो। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर लेना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और थैंक्स फॉर वॉचिंग।